प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड क्लिक बेल आइकन। आज एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो ये है कि मैं कैसे बॉक्स प्रिपेयर किया था। आज बॉक्स मैंने ओपन किया हूँ, कारण मैं सोच रहा था मेरे बॉक्स में एक कलर कर दूँ। क्या ये ओपन पड़ा हुआ है, इसमें कलर करूँ या कुछ चिपकाऊँ कागज़। तो मैं लास्ट डिसीजन लिया कि मैं ये विनाइल के रोल लगाऊँ इसमें, जो वुडन कलर में है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि इसको ओपन करना ही अच्छा होगा। पूरा ओपन करके मैं इसको साइड रख दूँगा, इस पैनल को, बॉक्स के पैनल को, और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगा। और ओपन करने का और एक रीज़न था कि काफ़ी बंदे ने मेरे कमेंट कर रहे थे यूट्यूब में कि आपने बॉक्स कैसे प्रिपेयर किया था, बॉक्स के अंदर क्या ऐड किए, और आप बूफर में क्या कॉइल यूज़ किए हैं, आप ट्यूटर में क्या ऐड किए हैं जिसमें आप ट्यूटर अच्छा निकलता है, साउंड इसमें अच्छा निकलता है। तो ये भी दिखाना था मुझे, इसीलिए मैंने सोचा आज बॉक्स ओपन कर लेते हैं काम के चक्कर में। तो मैं पहले आपको ज़्यादा बातें नहीं करता हूँ, दिखा देता हूँ क्या क्या मैंने ऐड किए थे। जैसे ये मेरे 3 इंच के ऊपर थे, ये मेरे ट्यूटर थे 3 इंच के, ये मेरे 8 इंच के ऊपर थे, और एक मेरे ये भी 8 इंच के ऊपर थे। आप देख सकते हैं इसके मैग्नेट कितने बड़े हैं। और मैंने इसमें कॉइल ऐड कर रखा हूँ, इसमें कॉइल ऐड कर रखा हूँ, इसमें कॉइल ऐड नहीं है। इसमें भी मैं कॉइल ऐड करूँगा, इसलिए मैंने ये कॉइल लेके रखा हूँ। मैं तो क्रॉसओवर बॉक्स में ऐड नहीं किया हूँ, बट ये कॉइल मैं इसमें ऐड करूँगा, इसमें इसलिए रखा हूँ। और आप देख सकते हैं ये वूफर में मैंने एक कैपेसिटर यूज़ किया हूँ, कारण इस वूफर में जो बेस लेता है वो ये वाला वूफर वो बेस ले तो ये इसका क्षमता से बाहर होगा, इसीलिए इसमें इतना बेस नहीं आ पाए। इसीलिए इसको रोकने के लिए ये मैंने कैपेसिटर यूज़ किया हूँ। कैपेसिटर का वैल्यू मैं आपको बता देता हूँ, आप देख लो। मैं कारण इसको मैं चिपका दिया यहाँ पे, मैं खोल नहीं सकता, क्योंकि खोलूँगा तो ये ख़राब हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो 68 UF 400 वोल्ट का है ये कैपेसिटर। और ट्यूटर में मैंने जो ऐड किया हूँ ये वाला, इसका मैंने जो मेरे पास क्रॉसओवर के बोर्ड थे उसके से मैंने निकाला था। इसमें वैल्यू लिखा नहीं है, मैं तो इसका वैल्यू बता नहीं पाऊँगा, बट मैं इसका बता नहीं पाऊँगा। तो मैं दूसरा एक ये निकाल के रखा हूँ। देखिए आप देख सकते हैं ये इसका वैल्यू है आपका, अब देखो 155K 250 वोल्ट का है। ये भी आप ऐड कर सकते हो ट्यूटर के अंदर, नहीं तो आप ये भी ऐड कर सकते हो ट्यूटर के अंदर, जो है आपका ये 4.7 UF 250 वोल्ट। इसका मैं काम आपको दिखा देता हूँ ट्यूटर में। एक मिनट रुकिए, मैं एक छोटा सा ये स्पीकर में रखा हूँ मेरे पास। तो मैं इसको मैं गाना के साथ प्ले करता हूँ इसको। देखिए अब मैं इसको ऐड करता हूँ इसमें। देखिए कैसे साउंड निकल रहा है। सुन रहे हैं ना साउंड। तो मैं अब इसको ऐड करते हुए मैं इसको साउंड सुनाता हूँ। देखिए इसका साउंड बंद ही होगा, बस इसका जंकर साउंड ही निकल रहा है अभी। ये भी यूज़ कर सकते हैं आप, ये भी यूज़ कर सकते हैं इसमें, नहीं तो आप ये भी यूज़ करते हैं, कैपेसिटर यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे ये मैंने लगाया, इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ।
और ये नॉर्मल आप देखिए। तो ये भी यूज़ करके आप इसको कोई भी स्पीकर को है ना आप ट्यूटर में कन्वर्ट कर सकते हो, या ट्यूटर को भी आप जो ट्यूटर में जो बेस आते हैं वो साउंड कम करके ओनली जो क्लियर झंकार साउंड है वो भी निकाल सकते हो। ये और ये दोनों आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, ये और ये। ठीक है, तो आगे चलते हैं। तो मैं तो आपको ये चीज़ दिखा भी दिया ये, इसीलिए मैंने बोला ये वाला मुझे पता नहीं था। इसका जो क्वालिटी साउंड देता है इससे आई थिंक ये वाला बेटर है। तो मैं भी सोच रहा हूँ कि मेरे बॉक्स से मैं ये वाला ओपन करके ये मैं ऐड करूँगा इसके अंदर। तो उसके बाद आई थिंक और भी बेटर साउंड निकलेंगे। और इसके अंदर भी आपको दिखा देता हूँ मैं। इसके अंदर भी मैंने रुई डाल के रखा था। तो आज इतना ही। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय।